अभी खुलेगी। और इधर पे गैस वगैरह का भी काम होता है, ठीक करानी हो तो। ये नाम है दुकान का? गोविंद वो लगा के मिस्त्री पूरा टाइम मारा ही आवाज है। गोविंद नाम है भाई दुकान का। गुल्ला की लगा दे तन्ने के टायर डलवाए थे रे इसमें। गैलरी टायर सही है अंकल? की बात यार, ये खड़े खड़े खराब हो जाएंगे। अरे आगल तुमने चलाया होड़ा इंजन हो रहा है ये मिल गए थे ये हैं मिले थे खुले। खुलने का हो चुका है। ऑपरेशन कर दिया। अभी हम पूरी साइकिलें ठीक कराने में लगे हुए हैं अपनी, क्योंकि तेल का प्राइस बढ़ गया है। मोटरसाइकिल तो है नहीं हमारे पास। ये देखो कितनी पतली ट्यूब है हमारी साइकिल की। लेकिन यार यह ट्यूब 180 की, तो और इतनी महंगी थोड़ी ना देगा यार, महंगी हो रही है सामान। अंकल जी ट्यूब का क्या रेट है ना? मतलब हो तो नॉर्मल साइकिल की ट्यूब का नहीं, इसका बता दो ना बेहद होगा। अंदाजा दे, आपका अंदाजा भी बता दो। अंदाजा तो आएगा 150 पौने 200। वो इतना ही बता ले दोनों कार लिया है। मेरा वो लवर पाट गया था ना, मैंने उसके सारे उरे के टैग पाट के गोज काट के अलग करके मैं दूसरे में लगा दें। तो यो तो सही मेरे तो रहा इंडक्शन तुम देखा कौन कहाँ टाड़ा या गांव में खड़ी खड़ी भी हवा लेकर जाए इसकी। काका तू मेरी आड़ी की देखे ना क्या हाल हो रहा है। पसीने आ रही देख। एक काम करवा लेगा ना, वो ट्यूब है ना। हाँ। और बढ़िया पाई ना तो लेके चलेंगे, वीडियो में बनाने में काम आऊंगी। ट्यूब का ना पाई ने कुछ मुंह कर लिया, पंचर लगवा लिया, सही रह गया। बड़ा पाछे कदे पंचर हो जाए तो बात भी वाली कौन है अंकल? एक टायर में तो नहीं मिला भाई लो लक्की, एक टायर में तो कोई पंचर नहीं है। अंकल टायर में भी चेक करियो, कोई कील काल सूल साल तो नहीं पड़ रही। और अंकल क्या करना था? ये करना था आ जाओ। तो मैंने बोले बोले ये तो करके वो गिरिश करनी पड़ेगी। चलो भैया मैं क्या मैं छोड़ दूं? तो ये है अंकल जी की दुकान, इधर पे हम आए हुए हैं आज। ओले सेट डाल दें, ले लियो थोड़ी देर में ले जाएंगे, दुकान पे होगा भाई, रखा हुआ दुकान पे। बाद में ले लीजिए, 150 रुपया खर्चा है, वो कर देंगे। ठीक सर जी, घंटा में ले लीजिए, क्यों परेशान हो, आप आराम करो दुकान पे। गोली कटोरी एक्सल डालेगा इसका, देख लिया गोली कटोरी। हाँ गोली कटोरी एक्सल। तने तो इसमें पहले पंचर लगवा रखे हैं एक दो। घंटा नहीं, घंटा में ले रे यार वो उसमें पीछे गया। ठीक है, आराम कर लो आप दुकान पे। देखना है कोई बात को दिखा दूंगा मैं, जी दिखाएगा।
भाई के लिए ये देखो यार और मेरी साइकिल में ठीक करवानी है। तो तेरी तो अंकल ही पूरे ठीक कर देंगे। ना वो पूरा कर दी हां भाई वो पूरा कवर चाहिए ये देखना पड़ेगा पहले आराम से लगाओ यार तीनों आ जाएगी तो एक टायर तो है भाई सही। वो 60 फोटो सही नहीं वो पूरा दो वाला कवर दो को नहीं आया तेरे पापा इनका नहीं आओ ना हला कोटी का तो वैसे भी नहीं होगा मान कर दी दे दे कर दूंगा मैं कोई बात नहीं अब मैं जानू अपनी दुकान से सारी बात मैं भी हवा मार के देख ले मिस्त्री के हवा पाओगी कम बड़ी भी के छोटू भाई दिन दो अगले में देख लो या कोई बात नहीं चेक तो करो कोई दिक्कत नहीं है भाई ये टैक्स में कोई फायदा थोड़ी है बेटा ठीक आओगी या खड़ी खड़ी निकल जाती है खड़ी खड़ी आओगी अगला मूवी को लगा तो अरे कोई दिक्कत नहीं है खड़ी खड़ी निकल जाती है कोई दिक्कत नहीं है एक बार देखना पड़ेगा हवा मारनी बोली तो फिर दोनों को ये जाओगा और देख ले रे के ठीक करवाना है। एक अंकल आते हैं बेटा फिर करवा लिए बाकी